अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं नाहिद और वेलकम है आपका जायका बाय नाहिद में। जैसे ही मौसम बदलता है ना, सबसे पहले असर हमारे शरीर पर ही पड़ता है। किसी को सर्दी हो जाती है, किसी को खांसी, तो किसी का गला बैठ जाता है। हर घर में यही हाल रहता है। इसलिए आज मैंने सोचा कि क्यों ना आप सबके साथ शेयर करूं एक बहुत असरदार और आसान काढ़ा। तो अगर आप भी सर्दी और खांसी से परेशान हैं तो ये बेहतरीन जादुई काढ़ा सिर्फ़ आपके लिए ही है। अगर आप इस काढ़े की फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। आप पूरा वीडियो देखिए और इस काढ़े को एंजॉय कीजिए।